हेलो दोस्तों, खुशामदीद। मेरे चैनल पर यह है नलामला का खूबसूरत जंगल जो कुदरती हसन से भरपूर है। यहाँ सरसब्ज दरख्त, पहाड़ियाँ और नदी नाले देखने को मिलते हैं। ये जगह सियाहत और फितरत के शौकीन अफराद के लिए बहुत खास है। लेट मी नो। नलमला वन दक्षिण भारत के आंध्र प्रदेश और तेलंगाना राज्यों में फैला हुआ एक घना और सुंदर जंगल है। ये वन नल्लमला पहाड़ियों में स्थित है और इसका एक बड़ा हिस्सा नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व में आता है। ये जंगल बाघ, तेंदुआ, हिरण, नीलगाय, भालू और कई पक्षियों की प्रजातियों का घर है। यहाँ की हरियाली, पहाड़ियाँ और प्राकृतिक झरने इसे बेहद खास बनाते हैं।